Good evening, sir. My name is Lubna and I'm from Srinagar. We have heard a lot about the test, exit test, which we are going through. Exit test, we have heard a lot about this. So we just want to know, we have also heard about this. Some people say that the state is going to conduct their own test regarding this. And some other says that the gate shall be mandatory. And some other says that there should be a national level examination test for exit test. So I just want to know that how, what exactly the AICTE is doing regarding thinking about this exit test for engineering students. So till date, as far as our planning is concerned, no exit tests. Already we have conducted many tests. And on the basis of that test, you are getting degree. University is giving degree, we'll have to have faith on that degree, the marks, percentage which it has been given. I think in your career, some 40 teachers are teaching from first year to final year, and they have certified that this is the percentage of the student. We'll be having a lot of faith on that one, and there won't be any exit test. Hello, sir. Yes. My name is Subhanagdar. I am a LEET student. Okay. After doing diploma, many seniors and my colleagues told me there is no need to take admission in B.Tech. The companies are paying same amount, diploma and B.Tech student. So these kind of rumors are running outside. Is what kind of these are running outside? We are losing hopes taking admission in higher education in Leeds. Especially we are facing these kinds of rumors in diploma. Actually, the concept of diploma and concept of engineering is something different. Diploma students means at supervisory level you have to work, and that type of means training is being provided in diploma education. When you are coming into engineering education, then you are thinking the responsibilities which you will be having, it is something different. The type of education which is being imparted, it is different. So 3 years you are spending. After diploma, you will be spending here 3 years. 3 years, and even the laboratory, the library, the competence facilities, friends who are having around, even the teachers, their qualification, their confidence, it is different. So diploma level, it is one level, it is again accepted in the society, but this is higher level of that education, just like M.Tech and PhD which we are having, it is stages. And in time to come, now these names we are removing, maybe in 2-3 years, there won't be any name like diploma, B.Tech, M.Tech, PhD, those names we are removing. Now it is just like school education. In school we are saying class 1st, class 9th, class 10th, class 11th, like this one. So this education also we are doing like this one. When you are entering into diploma, that will be level 3. Diploma is for 3 years, from level 3 to 4 to 5. When you are going out from diploma, it is level 5. Even if you want to exit, you can exit from level 4 also. You can exit from level 3 also. So 1 year training, you can go out, you can serve. Again, if you are thinking, I want to pursue my higher education, again you can come back. Like this one, up to level 9 you can move. So level 7 will be engineering, level 8 is equivalent to M.Tech, level 9 will be equivalent to PhD. So like this one, levels will be. So never be confused with the names. But whatever year, whatever month you are spending, it's learning, it's value education. In your career, not a single minute which you'll be spending for this education, it is being wasted. If you are spending 3 years here, it's a value addition in your confidence, in your personality. And don't compare yourself that the package will be same, and package is byproduct of your knowledge. Whatever knowledge you'll be having, it is byproduct. People will be behind you if you are knowing something. And in not only in our country, everywhere in the world, there is a dearth of talented people. There is a dearth of good people. There's a dearth of people who really can do justice with their job, with their profession. Good evening, sir. My name is Biswanath Mahat. मैं जनकपुर का रहने वाला हूँ, नेपाल से, और मैं final year diploma mechanical engineering का student हूँ. Sir, all together अभी मेरा five semester का result आ चुका है, और मेरा aggregate 83% marks है. और सर मतलब अभी 6 महीने पहले यहाँ पर नासा रोबर चैलेंज कंपटीशन हुआ था, उसमें हमने रात के 3 बजे तक लगातार 40 दिनों तक हमने मिलकर प्रोजेक्ट बनाया था. वो प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा प्रेज हुआ था. और सर मुझे ये लगता है कि जो मेरा फंडामेंटल है मैकेनिकल इंजीनियरिंग का, वो कंसेप्ट अच्छे से क्लियर है. और सर अभी मेरा प्लेसमेंट हुआ GPP में,
गाजियाबाद प्रिसीजन प्रोडक्ट प्राइवेट लिमिटेड, और उसमें सर मतलब मेरा उनको लगा कि मेरे पास मैकेनिकल इंजीनियर का कॉम्पिटेंसी है और मेरा जो सैलरी है सर वो 15,000 उन्होंने डिसाइड किया हुआ है, पर सर मुझे लगता है कि ये कम है, मतलब मेरा सैलरी इससे ज़्यादा होना चाहिए था। और सर मेरे कुछ दोस्त हैं उनको भी सेम रेंज पे सेम पैकेज मिल रहा है, तो सर मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि AICTE मतलब एक जो कॉम्पिटेंट डिप्लोमा होल्डर होता है उसके लिए इससे बेटर पैकेज कैसे होगा, मतलब AICTE उसके लिए क्या करेगा और ये हमारी मदद कैसे करेगा। AICTE पैकेज में किसी की मदद नहीं करता। AICTE का काम आपके नॉर्म स्टैंडर्ड्स, आपकी जिस तरह से पढ़ाई हो रही है, लेबोरेटरी की फैसिलिटीज़, टीचर की क्वालिफिकेशन, टीचर का कॉन्फिडेंस, जो प्रोसेसिंग हो रही है आपकी, आप फर्स्ट ईयर में आए, थर्ड ईयर में बाहर निकल रहे हैं, जो प्रोसेसिंग हो रही है वी आर रेस्पॉन्सिबल फॉर दैट वन। बट इफ प्रोसेसिंग इज गुड, इफ प्रोसेसिंग इज ऑफ क्वालिटी, सर्टेनली प्रोडक्ट विल बी ऑफ क्वालिटी एंड दैट ऑफ यूर लेवल। 83% मार्क्स यू आर सेइंग एंड यू आर सेइंग इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग कंसेप्ट्स आर वेरी क्लियर टू यू, डोंट वरी। आप अपनी प्रतिभा को पैसे के टर्म्स में मत तोलिए, आप पैकेज के टर्म्स में मत तोलना, आप कभी भी आपकी कीमत कोई लगा ही नहीं सकता। ये 15,000-13,000 जो भी लगा रहे हैं, इट्स ह्यूमन एरर, कोई नहीं लगा पाएगा कीमत आपकी। जो है आपका जो कॉन्फिडेंस मैं देख रहा हूँ, आप जो अवार्ड ले रहे थे और जिस तरह से आप बता रहे हैं, ये स्काई इज द लिमिट फॉर यू, इट्स माय ब्लेसिंग्स, और आप बढ़ना, आगे बढ़ना। थैंक यू सर, आप बहुत आगे बढ़ोगे। थैंक यू। एनी टीचर TERii फैमिली मेंबर प्लीज। जी हाय सर, दिस इज द क्वेश्चन फ्रॉम द ऑन गोइंग स्टूडेंट्स। एक्चुअली आई एम ऑलरेडी ग्रेजुएटेड। एक्चुअली जब कोई जैसे जिस कॉलेज में हम पढ़ रहे हैं, फॉर एग्जांपल TERii और एनी अनदर कॉलेज, तो जब फोर्थ ईयर के बाद लड़के पास आउट होते हैं तो जैसे OEM कंपनी नहीं आती हैं, तो इन दैट कॉन्टेक्स्ट ये AICTE क्या रोल प्ले कर सकता है कि लाइक कोई ऐसा मतलब कॉन्टैक्ट करके कि टायर टू से कुछ बच्चों को हायर किया जाए टायर वन इंस्टीट्यूट, टायर वन ऐसा क्या रोल प्ले कर सकते हैं, कि क्योंकि कैलिबर तो यहाँ पे भी है सर। अभी हम लोग कंपनी से बात नहीं करके, हम पूरे कंट्री के जो एलुमनाई, जो आप जैसे लोग हैं जो पढ़ के गए हर इंस्टीट्यूट से, नॉट ओनली फ्रॉम दिस इंस्टीट्यूट, वी आर ट्राइंग टू कनेक्ट ऑल ऑफ देम हु हैव स्टडीड इन इंडिया, मे बी आउटसाइड इंडिया, मे बी इनसाइड इंडिया, हम उनको एक प्लेटफॉर्म पे लेके आ रहे हैं। हमने टाई अप किए, हमने MOU किए हैं, जितने एलुमनाई हैं देश के जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे आए, और पूरे कंट्री के बच्चे जो पढ़ रहे हैं वो उनसे कनेक्ट हों, जो उनको गाइड करें। वो अगर कहीं पे जॉब कर रहे हैं, आपका इंटरेस्ट उसी तरह का है, आपका जो एलुमनाई यहाँ का कुरुक्षेत्र का, चंडीगढ़ का, दिल्ली का, वो भी उस एरिया में काम कर रहा है, यू विल बी एबल टू कनेक्ट, दे विल बी गाइडिंग, दे विल बी सपोर्टिंग, और वो आगे लेके जाएंगे। हमारा काम फैसिलिटेटर का है, हम आपको कनेक्ट करना चाहते हैं पूरे लोगों से, इवन रिटायर्ड प्रोफेसर हैं, हम एक पूरा प्लेटफॉर्म लेके आ रहे हैं जितने रिटायर्ड प्रोफेसर हैं, आपके टीचर जो काम कर रहे हैं, किसी का स्पेशलाइजेशन पावर सिस्टम में है, पावर सिस्टम के जितने टीचर्स कंट्री में हो सकते हैं, वी आर ब्रिंगिंग देम एट कॉमन प्लेटफॉर्म। आप अगर यहाँ पे प्रोजेक्ट कर रहे हैं पावर सिस्टम में, वो टीचर्स आपको हेल्प करने के लिए ऑनलाइन ऑफलाइन दे विल बी रेडी। सो हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जितने संसाधन हमारे हैं उनको कनेक्ट कर दिया जाए, और वो गाइडेंस, वो मेंटरिंग, वो हेल्प हमारी कंट्री में जो सबसे बड़ा मेरे को जो कमी लगती है, हमारी जो मेंटरिंग होनी चाहिए, जो मेंटर्स होने चाहिए, वी आर मिसिंग दोज मेंटर्स। इनफैक्ट हमारा जो कंसेप्ट था फैमिली का, वाई वी इंडियंस फॉर स्पेशल, हम भारतीय विशेष क्यों थे, कि हमारी जब छोटे छोटे हम थे 20 लोगों का परिवार हमारा था, ज्वाइंट फैमिली कंसेप्ट था, एंड बेस्ट टीचर्स इन द फैमिली वर अवर ग्रैंड पेरेंट्स, दादा दादी हमारा सबसे बड़ा शिक्षक था जो हमारी मेंटरिंग करता था। ये सॉफ्ट स्किल्स पढ़ाने की कोई जरूरत थोड़ी थी, झूठ नहीं बोलना ये पढ़ाने की जरूरत थोड़ी थी, बड़े के पैर छूने पढ़ाने की जरूरत थोड़ी थी, इट वॉज ए कंटिन्यूस प्रोसेस ऑफ लर्निंग इन द फैमिली। द बिगेस्ट मिस्टेक विच वी पीपल हैव डन, हमने उस परिवार को तोड़ दिया, सबसे बड़ा नुकसान इस देश को हुआ, हमने उस फैमिली को टुकड़े टुकड़े कर दिए। इन चंडीगढ़ इफ यू आर स्टेइंग एंड इफ आई एम डिफाइनिंग ज्वाइंट फैमिली, इफ हस्बैंड वाइफ ऑल टुगेदर इज स्टेइंग हैप्पीली, इट मीन्स इट्स ए ज्वाइंट फैमिली, उससे नीचे जा भी नहीं सकता था, उससे नीचे जाएगा क्या। हमने टुकड़े कर दिए, जितने स्कूल नहीं है उससे ज़्यादा वृद्धाश्रम है। सबसे बड़ा ब्लंडर इस देश में किया है जो बुजुर्गों के साथ अन्याय किया है हमने। नेक्स्ट वन, पेरेंट्स डोंट हैव टाइम, बच्चे को वहां से भी कोई डायरेक्शन नहीं मिल रही है। थर्ड, हमने क्या किया कि हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग प्लेटफॉर्म था आवर स्कूल्स एंड पर्टिकुलर आवर गवर्नमेंट स्कूल्स,
best teachers of the country we used to have in our government schools. आज 9th-8th से बच्चा वो कोचिंग की तरफ हमने घुमा दिया उसको जो है बच्चे को हमने स्लेव बना दिया और जो टीचर हमारा बेस्ट टीचर है जो एमएड बीएड करके आया पीएचडी करके आया एमएससी करके आया इज विलिंग टू टीचिंग डू टीचिंग आल्सो बट व्हाट असाइनमेंट वी हैव गिवन टू दोज टीचर्स आइदर दे आर बिजी इन मिड डे मील स्कीम और उनको हमने इलेक्शन में ड्यूटी लगा दिया जनगणना में लगा दिया एक्सेप्ट टीचिंग इन स्कूल्स दे आर डूइंग एवरीथिंग काम ही उनको ऐसे दे दिया तो हमारे बच्चे को गाइड करने वाला है कौन नए दादा दादी है नए पेरेंट्स है स्कूल को हमने खत्म कर दिया है कोटा आई स्टेड इन कोटा फॉर सम इयर्स दैट्स ए कोचिंग हब इनफैक्ट आप कैरियर पॉइंट ले लो आप जो है एलएन कैरियर ले लो बंसल क्लासेस एवरीवन इट्स ए कोचिंग हब द क्लास साइज इज फॉर अकोमोडेटिंग 60 स्टूडेंट्स सपोज दिस साइज ऑफ क्लासरूम इज देयर द सीटिंग अरेंजमेंट इज फॉर 60 स्टूडेंट्स They are giving admission to some 170, 150 students. Morning, if 8 o'clock that coaching class starts, 6 baje wahan pe line lag jati hai bachon ki taki mere ko baithne ke liye jagah mil jaye wahan pe. Is tarah ka mahol create kar diya apne. Subah bachcha 7:30 baje school bhejte hain apan 1:30 baje wo ghar aata hai 2 baje apan ne coaching bhej diya usko raat ko 9 baje ghar pe aata hai. Raat ko aake pehle school ka kaam karta hai fir coaching ka kaam karta hai. क्या इंडिपेंडेंस अपने बच्चे को दी अपने कब वो खेल रहा है कब वो सोच रहा है कब क्रिएटिविटी कर रहा है कब इनोवेशन वी हैव किल्ड देयर क्रिएटिविटी इनफैक्ट समटाइम्स बैक वी हैव टाइड अप विद स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी देयर टीम केम हियर इन इंडिया एंड दे हैव डन असेसमेंट ऑफ आवर स्टूडेंट्स पर्टिकुलरली द क्रिटिकल थिंकिंग पार्ट पर्टिकुलरली द नॉलेज ऑफ फिजिक्स केमिस्ट्री एंड एप्लीकेशन ऑफ दैट नॉलेज उन्होंने उनका असेसमेंट उन्होंने कंपेरिजन किया चाइनीज स्टूडेंट्स रशियन और इंडियंस का उन्होंने एक कंपैरिजन स्कूल लेवल पे किया एक कंपैरिजन कॉलेज लेवल पे किया उन्होंने कहा कि देर इज ए ह्यूज डिफरेंस बिटवीन चाइनीज एंड रशियन स्टूडेंट्स एज कम्पेयर टू इंडियन स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हमने बच्चे को कभी स्कूल के अंदर सोचने का मौका ही नहीं दिया एंड वहाँ पे जो टाइम वो दे रहे हैं ये कोचिंग वगैरह में इतना अपने उनको जो है डाइवर्ट कर दिया डाइल्यूट कर दिया तो जो क्रिटिकल थिंकिंग है इन आवर स्टूडेंट्स दे अकॉर्डिंग टू देम आवर स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स आर वीक इन क्रिटिकल थिंकिंग लेकिन जैसे कॉलेज में आते हैं तो कॉलेज में जिस तरह से थोड़ा ओपन माहौल मिलता है बच्चों को एज कम्पेयर टू स्कूल स्कूल में तो जो घंटी बजती है तो जाना है अंदर घंटी बजती है तो बाहर आना है देर इज नो डेमोक्रेसी इनफैक्ट देर इज नो ऑटोनोमी बट इन कॉलेज में कुछ ऑटोनोमी है सो दे आर सेइंग एज कम्पेयर टू चाइनीज एंड रशियन स्टूडेंट्स इनिशियल गैप इज वेरी लार्ज व्हेन दे आर एंटरिंग टू द कॉलेज आफ्टर दैट बिकॉज द एनवायरमेंट विच इज बीइंग प्रोवाइडेड टू आवर स्टूडेंट इट इज बेटर एज कम्पेयर टू स्कूल तो वो गैप जो है कम होता जाता है नेवर वी आर रीचिंग टू दैट लेवल बिकॉज शुरू से ही हमारी नींव बच्चों की कमजोर रहेगी है स्कूल में देर इज नो प्रैक्टिकल एक्सेप्ट थ्योरी नथिंग इज देयर अब ये अपन सोचेंगे प्रैक्टिकल में आपको मिरेकल करोगे दैट्स वेरी डिफिकल्ट इवन इन आवर इंजीनियरिंग एजुकेशन अवर एजुकेशन इज फॉर 4 years मेडिकल एजुकेशन इज फॉर 5 years इन मेडिकल एजुकेशन In the morning, they are attending theory classes. Evening, connected to that medical college, there is a hospital of 300-bedded. Wo patients ko treat karte hain. Today, if latest disease is dengue, they are treating dengue. Aap jo hai malaria ki koi nahi variety aa rahi hai, to usko treat kar rahe hai. Means latest diseases they are treating. But in our engineering education, which we are having 4 years education, first year we are teaching physics, chemistry, maths, whatever you have studied up to 12th level, same we are repeating. Final year, no student is coming in class. We are unable to attract them in most of the colleges companies third year ke baad hi aana shuru ho jati hai suppose someone is studying civil engineering third year tak civil engineering padha when company came they are coming from infosys ibm software industries job usko mil gaya jaise final year mein enter hua job mil gaya usko computer company mein he doesn't have any interest now in civil engineering final year when he is most matured jab wo 22 saal ka ho gaya that year is very very important जब सबसे ज़्यादा लर्निंग होती है प्रोजेक्ट भी है सेमिनार एवरीथिंग इज देयर बट उसका ध्यान हम उस तरफ बट गया कि मेरा जॉब तो कंप्यूटर में मिल गया है इज नॉट टेकिंग इंटरेस्ट एट ऑल सो फाइनल ईयर अगेन वी कैन डिलीट फ्रॉम आवर एजुकेशन सिस्टम बिकॉज इज नॉट टेकिंग इंटरेस्ट फर्स्ट ईयर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स आवर इंजीनियरिंग एजुकेशन इज फॉर 2 years सेकंड ईयर थर्ड ईयर आउट ऑफ 2 years द मिड सेमेस्टर ब्रेक एग्जामिनेशन एवरीथिंग इज देयर इफेक्टिवली आवर इंजीनियरिंग एजुकेशन इज फॉर 18 months मेडिकल 5.5 साल का है हमारा 18 महीने का 18 महीने में अब ये उम्मीद करें कि ग्लोबल लेवल पे हमारे बच्चे कम्पीट करेंगे इट्स वेरी डिफिकल्ट आवर डॉक्टर्स देयर डिमांड एट ग्लोबल लेवल इज मच मोर एज कम्पेयर टू आवर इंजीनियर्स एंड फॉरमोस्ट रीजन इज वहाँ पे जो उनको प्रैक्टिकल एक्सपोजर मिलता है लंबे टाइम तक जो एक्सपोजर मिलता है दैट्स ए सीरियस डिफरेंस इनफैक्ट थैंक यू सर सो वन थिंग यू हैव now told that actually a lot of these young engineers are coming into teaching. You have already AICTE is taking some steps so that they get some sort of
centralized courses or something like that. Now, what will happen is these private colleges, I mean, the resource is a problem here. So if the young student, when young people, when they come for this thing, teaching, unless they are exposed to some sort of a centralized system, they'll be not of much use. Number two, I mean, this is related to the industry. You know, when, I mean, I am, because I have been in the industry for about 40 years, when we ask any big company to come to our college, they say, sab hamara list mein nahi hai aapka naam. Unki list mein khali IITs or NITs ka naam hota hai. Well, I tell them, well, if you try, there are students in, students like colleges like us. We have students, they can be of use to you. And you ask them, I have attended, Dr. Gupta has been sent to many of the conferences. I have asked them, what is your attrition rate if you take people from IIT and NITs? The attrition rate is about 85%. You train a person and after 6 months, the person goes. Whereas if you take students from colleges like us, they will stay with you. They will be giving the what to you. In that direction, I mean, the both the direction, well, the teachers to the train and the good companies to come to colleges like us, if AICTE can help us in that. That's true, sir. In IITs and NITs, or TERii, if I'm comparing, उनको गॉड गिफ्ट मिला एक तरह से उनके नाम से इस तरह के बच्चे गए शायद जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी थे या भगवान ने कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी उनको दे दिया था बच्चा तो कोई खराब नहीं है एवरीवन इज लाइक दिस वन हो सकता है कुछ 1% उनको जो है तो उनके पास जो बच्चे गए दे मे बी समथिंग डिफरेंट आई डोंट हैव एनी डाउट हमारे पास जो बच्चे आ रहे हैं काफ़ी लोगों का गांव का भी बैकग्राउंड है वो बच्चा जो आईआईटी में गया बहुत कम पॉसिबिलिटी है कि गांव के बैकग्राउंड का बच्चा वहां पे एंटर हो गया क्योंकि उसको कोचिंग वगैरह उस लेवल के जाने का मौका ही नहीं मिला साधारण एक गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ के आया उस बच्चे को यहां पे हो गया जिसका एक्सपोजर नहीं था सो क्वालिटी हियर ऑल्सो इट इज़ वेरी गुड बट उनको एक एक्सपोजर मिला हुआ था दैट्स गुड जहाँ तक इंडस्ट्री की बात है सर इंडस्ट्री आपके पास अपने आप चल के नहीं आएगी कभी भी फर्स्ट ऑफ ऑल जो स्टेबिलिटी बच्चे की बात कर रहे हैं अपन एटीट्यूड बच्चे की बात कर रहे हैं इन इंडिया In the age group of 28 to 32, average stability of an engineer is 8 months. किसी भी organization में लगातार काम करने का 8 महीने से ज़्यादा का record नहीं है बच्चा अपने package के चक्कर में वो dream तो ये करता है मेरा package और dream इसलिए करता है कि उसके ऊपर loan चढ़ा हुआ है उसने इतना loan ले रखा है वो materialistic बन गया है हमारा बच्चा जो है मेरा जो experience है मैंने जो प्रयास किया अभी मैं आदित्य से बात भी कर रहा था For 6 years, I was principal of one of the government engineering college. And that is at Bikaner. Bikaner is not like this one. Bikaner is not like Kurukshetra. Here enormous water, everything. We are connected to Chandigarh. Man, lot of facilities, everything. In Bikaner, in summer, temperature becomes 50 degrees Celsius. There is no industry, there is no agriculture, there is no water. Water, if it is there, it is saline water. Ek single ped bhi lagana ho wahan pe. It's dream. Ek ped nahi lag sakta wahan pe is tarah se. When I was there, I joined in 2004 that institute. I was working at NIT Jaipur as professor, that is Government of India. Then I got this assignment of a principal, कि आप principal बनके वहाँ पे एक Sikh academic institute है government का, उसको चलाओ. Some 400-500 students were studying. Government ने एक announce कर दिया कि ऐसा college हम वहाँ पे चलाएँगे. But no faculty, no infrastructure, no building, nothing was there. And that assignment has been given to me. I gone there. बच्चों से मैंने बातचीत की हाउ इज द एकेडमिक एनवायरनमेंट दे सेड सर वंडरफुल एनवायरनमेंट नो टीचर नो क्लासेस नो लाइब्रेरी इन एग्जामिनेशन वी आर डूइंग कोपिंग बहुत ही अच्छा इवन आपकी भी जरूरत नहीं है व्हाई यू केम फ्रॉम एनआईटी जयपुर इस बीकानेर डेजर्ट में आप क्यों आ गए हैं क्या करोगे आप बेटर है आप वापिस चले जाओ मैंने कह रही है तो ठीक बात नहीं है भाई गाँव के बच्चे हो इतनी फीस दे रहे हो 60-70 फीस स्ट्रक्चर वाज सेम ऑफ प्राइवेट लाइक दिस वन इट वॉज ए गवर्नमेंट बट फीस स्ट्रक्चर वाज सेम सेल्फ फाइनेंसिंग की तरह से ऑपरेट करना था यू कैन इमेजिन हाउ डिफिकल्ट सिचुएशन आई वाज हैविंग इन फ्रंट ऑफ अस विदाउट टीचर विदाउट लाइब्रेरी विदाउट लेबोरेटरी एनीथिंग बच्चों से मैंने बातचीत की कि आपको कैसे मैं इंप्रूव करूँ ये गेस्ट फैकल्टी वगैरह कोई पढ़ा रही है कोई ठीक से कम गेस्ट फैकल्टी तो लगा दो गवर्नमेंट मेकिंग रेगुलर अपॉइंटमेंट्स इट्स वेरी डिफिकल्ट गुप्ता साहब जानते हैं अगर आपको नौकरी का रिटायरमेंट वगैरह होने वाला होना तब जाके अगर कर दो अपॉइंटमेंट तो अच्छी बात है नहीं तो आपके पे इंक्वायरी होगी आरटीआई लगेगी सब ब्लेम लगेंगे सो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू आई रिक्वेस्टेड टू स्टूडेंट्स कि कुछ गेस्ट फैकल्टी आपकी मैं चेंज कर सकता हूँ दैट इज़ इन माई पावर जैसे कुछ नहीं पढ़ाने वालों को मैंने चेंज करना शुरू किया फॉर दैट गवर्निंग बॉडी चेयरमैन वॉज आवर ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो जो पैसा तो नहीं दे रहे थे वो
लेकिन वो बोर्ड के चेयरमैन थे. सारी पंचायती जितनी हो सकती है वो सरकार की थी. सो जस्ट मैंने कुछ गेस्ट फैकल्टी को हटा के नए लगाना शुरू किया. इमीडिएटली आई गोट फोन कॉल दैट व्हाट इनडिसिप्लिन यू आर डूइंग इन बीकानेर. आई सेड सर व्हाट आर डन. मिनिस्टर कह रहे हैं मेरे को क्या इनडिसिप्लिन कर रहे हो, क्या आप गेस्ट फैकल्टी मेंबर्स को हटा रहे हो एंड ड्यू टू दैट वन द रॉन्ग मैसेज इज गोइंग एंड पार्टी पोजिशन इज गेटिंग वीकेंड इन बीकानेर. पार्टी कमजोर हो रही है, मैं वहाँ पे कुछ चेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ. आई सेड सर द अपॉइंटमेंट लेटर विच यू इशूड टू मी नो वेयर इट इज मैंशनड दैट आई लेट टू इम्प्रूव द पार्टी पोजिशन. इट हैज बीन रिटन दैट देर इज सिख अकेडमिक इंस्टीट्यूट लेट टू इम्प्रूव द अकेडमिक एनवायरमेंट. आई स्टार्टेड दैट वन बेटर यू इशू मी अनदर लेटर एंड क्लियरली मैंशन दैट यू लेट टू इम्प्रूव द पार्टी पोजिशन. मैं अच्छा काम करूँगा, आप चिंता मत करो. That was last interaction with my minister. Never I got any phone call. मैंने जो वहाँ पे काम किया, जिस तरह से काम किया, मैं दो तीन चीज़ें बताऊँगा. इंडस्ट्री की भी बात बताऊँगा मैं. बीकानेर में तो कोई इंडस्ट्री भी नहीं है. यहाँ तो चंडीगढ़ में कुछ मोहाली का या कुछ मिल तो जाएगा बच्चों को ट्रेनिंग. वहाँ पे कहाँ पे भेजोगे आप? जो है आंधियाँ चलती है वहाँ पे, एक दिन उस कॉलेज का ब्रेक नहीं कर सकते. एक दिन अगर छुट्टी कर दी सारी लेबोरेटरी रेत से भर जाएंगी वहाँ पे, कैसे करोगे आप? दिन के टाइम तो जोर से हंस नहीं सकते मुंह खोल के, क्योंकि रेत से भर जाएगा आपका मुंह जो है. इस तरह की सिचुएशन है, पानी वहाँ पे खारा है. मैंने दो तीन काम किए वहाँ पे. एक काम तो ये किया कि AICTE ने उसको जीरो एडमिशन में डाला हुआ था. रिक्वेस्ट करके सेक्रेटरी वगैरह को लेके गया कि साहब इसको जीरो एडमिशन तो हटाओ, कुछ एडमिशन दूंगा तभी फीस आएगी, तभी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर. पैसे बिना तो कुछ हो नहीं सकता ना, और वहाँ एंटरप्रेन्योरशिप करनी पड़ेगी आपको. वहाँ पे मैंने एंटरप्रेन्योरशिप की. एक काम तो मैंने ये कहा स्टूडेंट्स को, इन होल कंट्री वेर एवर एनी पॉसिबिलिटी इज देयर ऑफ योर एक्सपोजर, कोई भी कॉन्फ्रेंस, कोई भी सेमिनार, कोई भी कंपटीशन, कुछ भी हो रहा हो कंट्री के किसी भी कोने में, आप लोग बीकानेर छोड़ के उस कंपटीशन को अटेंड करने जाओ, जिससे आपको एक्सपोजर होगा. एटलीस्ट रेलवे का रिजर्वेशन टिकट तो करवाना सीखोगे आप डिब्बे में बैठोगे चार पैसेंजर से बातचीत करना तो सीखोगे. TC जब टिकट चेक करने आए कम से कम वो दिखाना तो सीखोगे कि TC साहब मेरे पास टिकट है. कहीं पे जाके धर्मशाला में रुकोगे तो एटलीस्ट यू विल बी मैनेज एबल टू मैनेज योर सेल्फ, सम लर्निंग सम एक्सपोजर विल बी देयर. तो बच्चों को ऑटोनोमी दी मैंने. कहीं पे भी कुछ भी हो रहा होगा, वाट एवर मनी विल बी रिक्वायर्ड विल गिव टू यू पीपल, कितना ही पैसा आप लोगों पे खर्च हो. दूसरा, टीचर्स को जब मैंने अपॉइंटमेंट भी करना शुरू किया, इंस्टीट्यूट को ग्रो करना था तो अपॉइंटमेंट भी, जो मैंने अपॉइंटमेंट किए टीचर्स को ये कहा मैंने कि आई वॉन्ट अलाउ यू पीपल टू वियर दिस वॉच. आवर टाइमिंग्स वॉन्ट बी फ्रॉम 10 to 5, माइंड टाइमिंग्स विल बी फ्रॉम 5 to 10. 5 बजे मैं शुरू करूंगा, रात को 10 बजे मैं क्लोज करूंगा. इफ यू पीपल आर रेडी टू वर्क प्लीज कम विद मी. तो मैं तो किसान परिवार से था, मैं देखता था माँ बाप मेरे 5 बजे 4 बजे उठते थे, खेतों में जाते थे, रात को 7-8 बजे आते थे, खाना पीना करके 10 बजे सोते थे. सो दैट शेड्यूल वॉज इन माई माइंड एंड दैट शेड्यूल वी हैव केप्ट. थर्ड थिंग आई सेड इन दैट इंस्टीट्यूट विद स्टूडेंट्स एंड कंटिन्यू, आई वॉज टेकिंग 14 क्लासेज इन ए वीक. मैंने कभी बच्चों से मैं डिस्कनेक्ट नहीं हुआ. स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन विद स्टूडेंट्स इट हैज टू बी एंड नेवर आई गोन थ्रू एनी अनरेस्ट. अनरेस्ट कभी भी इंस्टीट्यूट में तब होता है जब आपका कम्युनिकेशन नहीं हो. आपका अगर कंटिन्यूअस कम्युनिकेशन है देर इज नो अनरेस्ट. मैंने ये किया कि एक्सेप्ट इलेक्ट्रिसिटी एंड रॉ मेटेरियल वी वॉन्ट परचेज एनीथिंग. सारा कुछ जो मैन्युफैक्चरिंग जो है, आप लेथ को मिलिंग मशीन जैसे बनाने की बात कर रहे हैं, हमने तो और छोटे जितने प्रैक्टिकल वगैरह भी है, फर्नीचर, इवन वी आर स्टार्टेड सेलिंग दैट फर्नीचर टू डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट. जो स्वर शिक्षा अभियान वगैरह देने का जो है हमने शुरू कर दिया. आई सेड आवर इंस्टीट्यूट शुड लुक बेटर देन एनी इंडस्ट्री. हमारा जो प्रोडक्शन यहाँ पे ऐसा प्रोडक्शन सेंटर बन जाए. एंड मेनी टाइम्स इंडस्ट्री पीपल आर कमिंग, दे आर ब्लेमिंग कि आपके पास तो कुछ है ही नहीं, आपके बच्चों को तो कुछ आता ही नहीं है. मैंने ऐसा एनवायरनमेंट बनाने की कोशिश की कि व्हेन आवर स्टूडेंट्स विल बी गोइंग टू द इंडस्ट्रीज फॉर द पर्पज ऑफ ट्रेनिंग और फॉर जॉब, दे शुड कंप्लेन टू इंडस्ट्री पीपल दैट आवर फैसिलिटीज वर मच मोर स्ट्रॉन्गर एज कम्पेयर टू वट वी आर हैविंग. हमने उसको उल्टा करने का कोशिश किया साहब. आई वर्क देयर ऑन दिस कंसेप्ट फॉर 6 years देयर. आप बच्चों को आपने एडमिशन देने कर लिए, मैंने एक कॉलेज से दूसरा कॉलेज उसमें शुरू कर दिया, तीसरे शिफ्ट में पॉलिटेक्निक शुरू कर दिया, रात को ITI शुरू कर दिया. वी वर हैविंग 66 डिफरेंट स्पेशलाइजेशन इंक्लूडिंग MBA BBA वट एवर नेम दैट कोर्स वॉज अवेलेबल. बट बच्चों को जॉब कैसे दिलाओगे आप? बच्चा तो आपके पास तभी आएगा 60,000 रुपये फीस देके जब जॉब दिलाओगे उसको. मैंने सबसे पहले काम शुरू ये किया, ये ढूंढना कि कोई ऐसा इंडस्ट्रियलिस्ट, ऐसा उद्योगपति जो बीकानेर का हो और कहीं जाके बड़ा आदमी बन गया हो, बड़ी इंडस्ट्री जो है बना ली हो, ही विल बी हैविंग सम सिंपैथी ऑफ दीज स्टूडेंट्स बिकॉज एटीट्यूड ऑफ आवर स्टूडेंट्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग. दे आर हैविंग रूरल बैकग्राउंड,
उनकी कोई बहुत ज़्यादा एम्बिशंस भी नहीं है कि मेरे को पैकेज 80,000 का मिले या 90 का, उनको तो एक एंट्री चाहिए, जैसे ही वो एंटर हो गए दे विल डू मिरेकल्स, दैट टाइप ऑफ कॉन्फिडेंस आई वॉज हैविंग ऑन आवर फ्रेंड्स. सो एक कंपनी है, शायद आप लोगों ने पता नाम सुना या नहीं सुना है, सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम से, जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनाती है, मेट्रो वगैरह बनाती है, इट इज इक्वलेंट टू L&T. ओनर ऑफ सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर, देयर हेड ऑफिस इज इन कलकत्ता एंड ओनर ऑफ दैट सिंप्लेक्स इंफ्रास्ट्रक्चर इज फ्रॉम बीकानेर, इज BD मुंद्रा. He is from Bikaner, he is having his house at Bikaner, he is having own temple at Bikaner, but in a year, only once he used to come. Ek din ke liye BD Mundra ji wahan pe Bikaner aate the. Mera target ye tha ki agar BD Mundra ji ko pakad lu main kisi tarah se aur ek bar ek college mein main la ke dikha dun jo hum log kar rahe hain aur bachon ke sath interaction karwa dun, par BD Mundra ji to ek hi din aate hain wahan pe. Utte bade seth ko pakadna jinka 5000 crore ka turnover hai, unko ek college ke liye pakadna, it's very difficult, no? So ek bar mere ko suchna mili ki BD Mundra ji Bikaner aaye hain. And around 10 o'clock in the morning, he'll be coming out for worshiping, for doing worship in the temple. मैं 9:30 बजे उनके घर के आगे जाके खड़ा हो गया गाड़ी लेके. जैसे ही वो 10 बजे निकले धोती वोती पहने हुए, मैंने कहा सेठ साहब मैं प्रिंसिपल हूँ एक गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज का एंड मैं चाहता हूँ कि आप उस कॉलेज को विजिट करो. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ही वाज सरप्राइज कि बीकानेर में कोई इंजीनियरिंग कॉलेज भी है क्या. एंड सेकेंड वन ही सेट यू आर टेलिंग लाई, आप गवर्नमेंट कॉलेज के तो प्रिंसिपल हो ही नहीं सकते. गवर्नमेंट कॉलेज का प्रिंसिपल कभी किसी के घर के आगे आके खड़ा थोड़ा ही होता है, प्राइवेट वाला तो खड़ा हो जाए, गवर्नमेंट वाला क्यों खड़ा होगा. आई सेड सर बोथ आर ट्रू, देर इज ए कॉलेज, देर इज ए गवर्नमेंट कॉलेज, आई एम प्रिंसिपल ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज, हैव फेथ ऑन मी. तो उनका कितना टाइम लगेगा जाने के लिए, तो मैंने कहा सर 10 मिनट जाने का है, 10 मिनट में छोड़ दूंगा, 15 मिनट का टाइम आप मेरे को देना, जस्ट 35 मिनट्स यू लेट टू स्पेंड, प्लीज बी विद मी. ही वॉज काइंड इनफ, ही केम टू मी आके, और जैसे ही वहाँ पे हथौड़े वगैरह चलते हुए देखे और काम जो है चलते हुए देखा, अराउंड 10:30 वी हैव एंटर्ड इन टू द इंस्टीट्यूट, इट बिकेम अराउंड 3:30, 3:30 बज गए. 5 घंटे सेठ साहब को बच्चों से बात करते, उनको बड़ा इंटरेस्ट आने लगा कि यार ये तो बड़ा अच्छा सा माहौल है यहाँ पे. अराउंड 3:30 ही गोट टेलीफोन कॉल फ्रॉम हिज वाइफ कि सेठ जी आप कहाँ पे हो, आपने नए तो स्नान किया है, नए आपने मंदिर में प्रसाद लिया, नए आपने पूजा की, कहाँ हो. सो ही सेड डोंट वरी, आई एम इन ए टेम्पल ऑफ एजुकेशन, जैसे ही मैं फ्री होऊंगा आ जाऊंगा, आप पूजा वूजा करिए जो है. फाइनली सेट आप ट्राई करिए अपने बच्चों के प्लेसमेंट के लिए, जहां पे भी अपॉर्चुनिटी जितनी भी इनको मिलती है एट योर लेवल, जितने बच्चे बच जाते हैं जिनको आप नहीं प्लेस करा पाते, इट इज माई रेस्पॉन्सिबिलिटी, मैं इन बच्चों को गोद लेता हूं, बिकॉज एटीट्यूड ऑफ दीज स्टूडेंट्स आर वेरी गुड. कम से कम साहब हमारे हज़ार बच्चे उन्होंने अपनी कंपनी में या दूसरों से हमारे टाई अप जो है करवा दिए, पर उनको ये लगा कि दे आर यूजफुल. जब तक हम ये प्रूव नहीं करेंगे इंडस्ट्री को कि यहाँ आने से मेरे को कोई ठीक फायदा हो सकता है, आपके पास नए इंडस्ट्री प्लेसमेंट के लिए आएगी, नए ट्रेनिंग के लिए आएगी, किसी काम के लिए नहीं आएगी. जब तक आपका अटैचमेंट, जब तक आप उनका दिल नहीं जीतोगे, प्यार एक साइड से नहीं हो सकता, लव तभी होगा जब दोनों चाहेंगे. And industry and institute, they'll have to come at a common platform, they'll have to have same alignment, then आपके पास industry आएगी, वो job के लिए भी आएगी, NIT को छोड़ के भी आएगी. अब बीकानेर में company कैसे लाओगे placement के लिए. When I used to telephone to Poonia or Bangalore that please do come for the purpose of placement to HR people, first question they were asking what time return flight will be. Return तो वहाँ पर तब होगी जब जाएगी, वहाँ तो बस ही नहीं जाती, कैसी return. उस कॉलेज में सर, उस डेजर्ट एरिया में इवन प्लांटिंग ए सिंगल ट्री इज डिफिकल्ट. पानी, वो खारे पानी में पेड़ होगा कैसे. समर इज वेरी सीवियर, 50 डिग्री सेल्सियस, विंटर इज ऑल्सो 0 डिग्री सेल्सियस, एक भी पेड़. फर्स्ट आई प्लांट फॉर ए जेट्रोफा प्लांटेशन, ताकि उनके सीड से मैं बसें, मैंने 20 बसें खरीद ली थी सेकेंड हैंड 1.5 लाख रुपये, 30 लाख में बसें खरीद के वहीं वर्कशॉप में बच्चों से ठीक करा ली, 20 ड्राइवर को जॉब मिल गया, 20 कंडक्टरों को जॉब मिल गया. दिस वन वी आर क्रिएटेड जॉब फॉर 700 पीपल इन बीकानेर. मेरा फीस का कलेक्शन, व्हेन आई लेफ्ट दैट इंस्टीट्यूट वी वर हैविंग 7,000 स्टूडेंट्स, वी वर हैविंग 30 करोड़ ऑफ फी कलेक्शन, और करीब करीब 300 फैकल्टी मेंबर परमानेंट और 700 का सपोर्टिंग स्टाफ जो सारे हैंड्स ऑन के लिए काम करता था. और बीकानेर जैसी जगह में अगर 5,000 रुपये का भी जॉब क्रिएट कर दो आप, दैट विल बी अ ग्रेट कॉन्ट्रीब्यूशन. वहाँ पे जो है एक एंटरप्रेन्योरशिप होगी ना. आज उस इंस्टीट्यूट में करीब 7,500 नीम के पेड़ हैं बच्चों के लगे, 7,500, ऐसे लगता है कहीं फॉरेस्ट में आ गए हैं. काफ़ी पैसा मैंने धर्मेंद्र से लिया था, फिल्मों के हीरो है ना, जो फिल्मों के हीरो जो धर्मेंद्र जो हैं, ही वॉज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट फ्रॉम बीकानेर. और मेरा ये था
कि इन लोगों को इमोशनल ब्लैकमेलिंग भी की जाए बिकॉज दे आर हैविंग स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट टुवर्ड्स गर्ल्स एंड टुवर्ड्स दिस एजुकेशन सिस्टम. अराउंड 1 crore रुपी आर टेकन फ्रॉम धर्मेंद्र ऑल्सो फॉर डेवलपमेंट ऑफ आवर लाइब्रेरी एंड गर्ल्स हॉस्टल एंड एवरी मंथ ही ऑल्सो यूज टू कम टू दैट कॉलेज. अपने को ऐसे लोगों को ऐसी चीज थिंकिंग के जो लोग देर इज थाउजेंड्स ऑफ पीपल हु आर रेडी टू कॉन्ट्रीब्यूट. देल बी कॉन्ट्रीब्यूटिंग ओनली इफ देल बी हैविंग फेथ ऑन अस. अगर आपने फेथ जिस दिन क्रिएट कर दिया चाहे इंडस्ट्री है चाहे डोनर्स हैं जिसके ऊपर भी फेथ क्रिएट कर दिया देर इज नो डर्थ ऑफ मनी इन दिस कंट्री. थाउजेंड्स ऑफ पीपल आर देयर हु आर रेडी टू सपोर्ट. थैंक यू. बेस्ट विशेस. Sir, recently Government of India has come out with a scheme that for few students, direct admission from B.Tech to PhD, but that is applicable only for the students of NITs and IITs. I personally feel that there is a bit disparity. Do we really think that students from other institutions, they are not meritorious? I tell you that our one student, 2013 pass out in CSC, she got admission at that time from B.Tech to Delhi IIT PhD. So what I mean to say is that possible? Could it be merit-based instead of we start thinking that only the students of NITs and IITs are meritorious? And that scheme has been announced in Parliament in budget provision. It was there that 1,000 students they'll be taking. But jaise advertisement hua, government ko ye umeed thi ki pata nahi kitne bache hamare paas iske liye PhD karne ke liye aayenge. Gupta saab, the response of the students is very poor. Even today there was news that against that 1,000, even after extending the date, the number of application which they have received, it is less than 600. Bacche usme aa hi nahi rahe hain. Apne bachon ka number aayega, bilkul aayega uske andar. If students are keen, if they are willing, they will be getting opportunity. And second one, ek aur cheez main aapko kehna chahunga. In bachon ko jitne bhi hamare pehle ke pass out students hain, unse connect karo. Particularly GRE aur TOEFL ka ye examination bahar jaane ke liye bachon ki inke liye opportunities ke liye unke liye zyada zyada prayas karo ki jaise inko apne desh ki seema cross kara di inka confidence level bilkul alag se hoga. Nahi to ye package ki baat karenge nay aur uske andar aap support dene ka yahan pe ek mechanism devise karo. Agar 5-7 bacche hi hamare yahan se nikal ke jo hai US ya Canada ya Australia jaane shuru hoge apni institute ki soch hi change ho jayegi. Wo bacche apne aap baki bachon ko leke jaane lag jayenge. Ek inki bonding ho jayegi, ek networking ho jayegi. Aisa kuch mahol create kariye ki Chandigarh se kuch logon ko bula ke IELTS ki kuch classes, GRE ki kuch classes जो रेगुलर अपना जो चल रहा है इवन इंटर्नशिप वही हो सकती है. 2 महीने अगर जीआरई का भी करा दिया दैट इटसेल्फ इंटर्नशिप इज वैल्यू एडिशन. जो भी हो रहा है आप उस डायरेक्शन में सोचिए. एंड इन मेनी ऑफ द यूनिवर्सिटीज इन सम ऑफ द कंट्रीज जस्ट लाइक फिनलैंड एजुकेशन इज फ्री. पूरी की पूरी आपकी हायर एजुकेशन फ्री है. नथिंग यू लेट टू पे. एक पैसा आपको पे नहीं करना है. ऐसी कंट्रीज से अगर बच्चों को जोड़ दिया जाए सर्टेनली इट विल बी ए कॉन्फिडेंस बिल्डिंग. सो हंड्रेड्स ऑफ ओपनिंग्स यू लेट टू क्रिएट फॉर दीज स्टूडेंट्स नॉट ओनली इन वन डायरेक्शन कि पीएचडी करना है एक इंडस्ट्री में जाना. दैट इज नॉट देयर हैज टू बी थाउजेंड्स ऑफ ओपनिंग्स जहां पे ये बच्चे मौका अपना जो तलाश रहे उस रास्ते पे एक बार इनको चला दें अपन. थैंक यू वेरी मच सर. सवाल बहुत होंगे और हमें पता है कि बहुत सारे सवालों के जवाब दिए भी जा चुके हैं. सर एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे हमारे बच्चों की तरफ से भी. वी हैव ऑल्सो स्टार्टेड ए व्यू जो अमृता यूनिवर्सिटी का है ऑनलाइन क्लासेस का. वी विश कि बच्चों के जो स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस हमारे पास आएंगे ज़रूर निश्चित रूप से पूछने के. वी विश कि आप उस पर हमसे इंटरेक्शन कभी ज़रूर करें. वी रियली बिलीव एंड वी विश टू क्लैप नाउ फॉर द टीचर.